नमस्कार, शाम के 7 बजने वाले हैं। खबर दमदार के इस वक्त के बुलेटिन के साथ मैं हूं अनुपम। प्रदेश की हर छोटी बड़ी खबरों को लेकर खबर फर्रुखाबाद से है, जहां पर सेप्टिक टैंक में वेंटिलेशन न होने की वजह से कोचिंग सेंटर में धमाका हुआ है। धमाका इतना तेज था कि बिल्डिंग के परखच्चे उड़ गए। बिल्डिंग का मलबा करीब 20 मीटर दूर तक जाकर गिरा। धमाके में 2 लोगों की मौत हुई है, जबकि 6 लोग गंभीर रूप से घायल हैं, जिनका स्पेशल मेडिकल टीम इलाज कर रही है। ब्लास्ट के बाद डीआईजी रेंज ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। जांच के लिए विशेष टीम का गठन किया गया है। बीडीएस, क्राइम ब्रांच, एसओजी की टीम जांच पड़ताल में जुट गई है। बिल्डिंग के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे भी पुलिस खंगाल रही है। वहीं इस पूरे हादसे का सीएम योगी ने भी संज्ञान लिया है। सीएम योगी ने हादसे पर दुख जताया है। घायलों के समुचित इलाज के अधिकारियों को आदेश दिए गए हैं। यूपी के फर्रुखाबाद में आज एक भयानक हादसा हुआ। हादसा जो था कोचिंग सेंटर में हुआ। हादसे के बाद में पूरे जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया। सबसे बड़ी बात है कि हादसे के बाद में सभी घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया गया। वहीं कुछ लोग घायल होने के बाद में 1-2 लोगों की डेथ की भी सामने बात आ रही है। हमारे साथ में फर्रुखाबाद के जिलाधिकारी आशुतोष जी हैं। जानते हैं कि इस हादसे के बाद में सीएम सर ने संज्ञान लिया है, मुख्यमंत्री जी ने क्या आदेशित किया, किस तरीके की कार्रवाई आपके द्वारा की जा रही है? माननीय मुख्यमंत्री जी ने घटना का संज्ञान लिया है। प्रमुख सचिव साहब का अभी फ़ोन आया था, डे अफसर का भी फ़ोन आया था। उन्होंने घटना के सभी कारणों को जानने के लिए, जांच कराने के लिए कहा और जो घायल हैं उनकी तत्काल अच्छी बेहतर से बेहतर चिकित्सा उपलब्ध कराई जाए, उसमें कोई लापरवाही नहीं हो, ये सख्त निर्देश दिया गया है। और जो भी जिसका यथायोग्य पब्लिक वेलफेयर स्कीम में मदद की योजनाएं हैं उसमें लाभान्वित कराया जाए और जांच कराकर दोषियों को दंडित कराया जाए। इसमें अभी तक सर क्या डेथ के कुछ आंकड़े क्लियर हुए हैं? हाँ, 2 लोगों की डेथ हुई है और एक रेफर्ड हैं सैफई में और बाकी बच्चे जो 4 यहाँ हैं वो स्टेबल हैं, ठीक हैं। हम लोग जाकर देखे थे। ये थे हमारे साथ में फर्रुखाबाद के जिलाधिकारी, जिन्होंने साफ तौर से बताया कि 2 लोगों की डेथ हुई, जिसके बाद में जो घायल थे उनका इलाज फर्रुखाबाद के जिला अस्पताल लोहिया में चल रहा है। वहीं मुख्यमंत्री ने पूरे मामले का संज्ञान लिया है और इस पर जल्द ही बड़ी कार्रवाई की भी आशंका बनी हुई है। सूर्याबाज पे न्यूज़ 18 फर्रुखाबाद। और बातचीत करने के लिए सूर्या वाजपेयी हमारे संवाददाता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। सूर्या, फिलहाल क्या स्थिति है इस वक्त मौके पर? घायलों की हालत कैसी है और क्या वजह अब तक निकलकर सामने आई है? अनुपम, मैं आपको बताऊं, ये फर्रुखाबाद में जो कोचिंग सेंटर में धमाका हुआ है, जिसमें 2 लोगों की जो है डेथ इलाज के दौरान हो गई है। वहीं तकरीबन 5 लोग जो है जिला अस्पताल लोहिया में रेफर कर उनका इलाज चल रहा है। एक व्यक्ति की हालत थोड़ी गंभीर है, जिसकी वजह से उसको सैफई मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि पूरे इस मामले में अभी तक जो निकल कर आया है कि जो इस कोचिंग सेंटर के नीचे जो सेप्टिक टैंक था, तो उस सेप्टिक टैंक में अत्यधिक मात्रा में मीथेन गैस बन गई, जो कि पास आउट नहीं हो पाई, जिसकी वजह से ये इतना बड़ा हादसा हुआ और ये जो टैंक था वो पूरी तरीके से फट गया। फटने के बाद में जो आसपास लोग खड़े हुए थे, बाइकें खड़ी थी, साइकिल खड़ी थी कोचिंग सेंटर के बच्चों की, तो पूरी तरीके से जो है क्षतिग्रस्त हो गई। कहीं ना कहीं 2 लोगों के तो जो अंग थे वो छत बिछत हो गए, उनको लोहिया अस्पताल ले आए, लेकिन दोनों को इलाज के दौरान मृत घोषित कर दिया गया। जी अनुपम, बहुत बहुत शुक्रिया सूर्या आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और विस्तार से तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। सेंट्रल जेल पर लाइब्रेरी में बरेली में ताबड़तोड़ बुलडोजर एक्शन जारी है। आज तौकीर रजा के करीबियों पर प्रशासन का बुलडोजर एक्शन हुआ है। बवाल के आरोपी डॉक्टर नफीस के मैरिज लॉन पर 6 बुलडोजर से ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की गई। अवैध मैरिज हॉल को बुलडोजर से ढाया गया है। बता दें कि नफीस ने इंस्पेक्टर को हाथ काटने की धमकी दी थी। नफीस को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। नफीस का बेटा भी गिरफ्तार किया गया है। नफीस के अलावा पुलिस ने आज और भी कई आरोपियों पर एक्शन किया है। नगर निगम ने बवाल के आरोपियों की अवैध दुकानों को भी जमींदोज कराया है। तो अन्य आरोपियों की दुकानें भी वहां पर गिराई गई हैं। बरेली में ताबड़तोड़ बुलडोजर एक्शन लगातार जारी है। ये तस्वीरें इस वक्त हम आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। तौकीर के करीबियों पर ये बुलडोजर की कार्रवाई की गई है। डॉक्टर नफीस के मैरिज हॉल पर 6 बुलडोजर चले। बरेली की फिजा खराब करने की कोशिश की गई थी। जो भी आरोपी हैं उनकी संपत्ति को चिन्हित कर उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। हमारे पीछे देखिए जिस तरीके से बुलडोजर करे रहे हैं। हमारे साथ बरेली विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष मनगंड में समझ लेते हैं सर कितनी बड़ी कार्यवाही है और अब तक कितनी संपत्तियों को चिन्हित किया गया इस तरीके से।
हम लोग बरेली विकास प्राधिकरण के द्वारा ये हमारा रूटीन कार्य है अवैध निर्माण को रोकने का। जो अभी रजा पैलेस का जो नक्शा है ये एक आवासीय रूप में पास था, बट कमर्शियल मेनली जो बारात के रूप में फंक्शन हो रहा था। दिस पर्टिकुलर बिल्डिंग 2024 में हम लोग नोटिस इशू किया है। 2025 मई में प्रॉपर सुनवाई करने के बाद जो भी हम कानूनी प्रक्रिया है उसको फॉलो करने के बाद इसको अवैध घोषित कर हम लोग डिमोलिशन ऑर्डर पास कर चुका है। माननीय न्यायालय का जो गाइडलाइंस है 30 दिन तक अपील का टाइम पीरियड है, तब तक हम लोग उनको मौका देना चाहिए था। दिस बिल्डिंग 5 महीने मौका देने के बाद आज हम लोग जो दिस बिल्डिंग डिमोलिशन ऑर्डर को हम लोग एग्जीक्यूट कर रहा है। बरेली में क्या माना जाए कि कार्रवाई लगातार जारी रहेगी? डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से कार्रवाई की जा रही है और जैसा कि रेगुलर केसेस में होता है, आमतौर पर होता है कि पुलिस बल मौके पर शांति व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए लगती है। आज भी पुलिस व्यवस्था यहाँ पर ये जो कार्रवाई है उसको सुचारू रूप से करने के लिए और आसपास शांति व्यवस्था और सुरक्षा के लिए यहाँ पर पुलिस बल मौजूद है। सर, अब तक देखा जाए तो कितनी बड़ी कार्रवाई हो चुकी है, कितने लोगों को इसमें जेल भेजा जा चुका है और ऊपर आगे किस तरीके की कार्रवाई अभी किया जाना बाकी बचा हुआ है? यदि इसमें बात की जाए तो कुल मिलाकर 10 मुकदमे पंजीकृत किए गए थे पिछले शुक्रवार को उपद्रव के बाद में, और उसमें कुल मिलाकर 83 अरेस्ट अभी तक किए जा चुके हैं। बाकी भी जितने उपद्रवी हैं उनको चिन्हित किया जा रहा है और जैसे जैसे पहचान हो रही है, आइडेंटिफिकेशन हो रही है, लगातार दबिश दी जा रही है और ऐसे जितने भी उपद्रवी हैं किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा। ये 3 तस्वीरें इस वक्त हम आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। तौकीर के करीबियों पर कार्रवाई जारी है। मौलाना के मैरिज हॉल पर बुलडोजर एक्शन हुआ है। बुधवार को भी मौलाना नफीस गिरफ्तार हुआ था, तो उसकी वक्त की तस्वीरें हम आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। ये 3 तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। बरेली में कार्रवाई के दौरान आईएमसी के महासचिव नफीस ने जिस इंस्पेक्टर को हाथ काटने की धमकी दी थी, आज वही इंस्पेक्टर सुभाष कुमार बुलडोजर कार्रवाई के दौरान पूरे वक्त मौजूद रहे और अपनी देखरेख में बुलडोजर कार्रवाई के दिशा निर्देश दिए। बता दें कि तौकीर रजा का करीबी नफीस ने इंस्पेक्टर को हाथ काटने की धमकी दी थी, जिसके बाद से धमकी देते उसका वीडियो जमकर वायरल हो रहा था। वहीं इंस्पेक्टर के निर्देश पर बुलडोजर कार्रवाई करने का वीडियो भी सामने आया। अरे मैंने अभी इंस्पेक्टरों के बाद गाड़ी बच देंगे आप। मैंने कहा अगर करा दिया हाथ काट लूंगा वर्दी। बरेली में 26 सितंबर को हुई हिंसा के बाद हालात संवेदनशील बने हुए हैं। इसी बीच समाजवादी पार्टी के नेता प्रतिपक्ष माता प्रसाद पांडे समेत कई सांसदों का एक प्रतिनिधिमंडल आज बरेली जाने वाला था, लेकिन जिला मजिस्ट्रेट बरेली ने पुलिस आयुक्त लखनऊ और अन्य जिलों के पुलिस कप्तानों को पत्र लिखकर निर्देश दिया कि बिना अनुमति कोई भी राजनीतिक प्रतिनिधि बरेली की सीमा में प्रवेश न करे। इसी आदेश के बाद लखनऊ पुलिस ने नेता प्रतिपक्ष माता प्रसाद पांडे को नोटिस दिया और उनके लखनऊ स्थित आवास पर रोकते हुए बरेली न जाने की हिदायत दी। पुलिस ने साफ कहा है कि अनुमति के बिना बरेली जाने की इजाज़त नहीं है। वहीं दिल्ली से 3 सांसद बरेली के लिए रवाना हुए थे, लेकिन उन्हें गाजियाबाद बॉर्डर पर ही रोक दिया गया। इन सांसदों में कैराना से सांसद इकरा हसन, रामपुर से मोहिबुल्ला नदवी और हरेंद्र मलिक शामिल थे। संभल पुलिस ने सपा सांसद जियाउर रहमान वर्क को घर में ही हाउस अरेस्ट कर लिया। दरअसल सपा सांसद को आज डेलीगेशन के साथ बरेली पहुंचना था, लिहाजा पुलिस ने उन्हें हाउस अरेस्ट कर लिया। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि बरेली में ऐसा कुछ नहीं हुआ जो प्रतिनिधिमंडल भेजा जाए। एसपी माहौल बिगाड़ना चाहती है। यह माहौल प्रदेश का बिगाड़ना चाहते हैं, लेकिन कानून व्यवस्था से खिलवाड़ करने की छूट किसी को नहीं दी जा सकती है और बरेली में कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसके लिए प्रतिनिधिमंडल भेजने की आवश्यकता है। जो कानून का उल्लंघन करेगा, कानून उसके खिलाफ कार्रवाई करेगा। और समाजवादी पार्टी चूँकि मुस्लिम तुष्टीकरण की राजनीति कर रही है और केवल यह दिखाने के लिए वो मुसलमानों के बड़े भारी हितैषी हैं, ये गलत है और इस प्रकार की चीज़ों से उनको फ़ायदा कम होगा, नुकसान ज़्यादा होगा। और समाजवादी पार्टी वैसे भी डूबता हुआ जहाज़ है, इसका कोई भविष्य उत्तर प्रदेश में नहीं है।
संभल में अवैध मस्जिद कार्रवाई मामले में मस्जिद कमेटी को हाईकोर्ट से झटका लगाया। हाईकोर्ट ने मस्जिद पक्ष को अंतरिम राहत देने से इंकार कर दिया और अवैध निर्माण के गिराने पर रोक नहीं लगाई है। इससे जुड़ी याचिका हाईकोर्ट ने खारिज कर दी है। संभल में तालाब और सरकारी जमीन पर मस्जिद बनी है। कोर्ट ने ध्वस्तीकरण पर रोक के लिए ट्रायल कोर्ट में अपील दाखिल करने का निर्देश दिया है। संभल में अवैध रूप से संचालित हो रहे वाटर प्लांटों पर सिटी मजिस्ट्रेट की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। चमन सराय और बरेली सराय क्षेत्रों में छापेमारी करते हुए प्रशासन ने 2 अवैध वाटर प्लांटों को सील कर दिया है। साथ ही दोनों प्लांटों की बिजली भी काट दी है। जांच में सामने आया कि जमीन से पानी निकालकर वाटर कूलर के जरिए पानी भरते थे और फिर मकानों और दुकानों पर सप्लाई करते थे। ये काम बिना परमिशन के किए जा रहा था। जो पानी का दोहन करके ये वाटर कूलर भरते हैं और दुकानों पर घरों में देते हैं, तो इनके द्वारा कोई बिना अनुमति के ही प्लांट घरों में लगाया गया था। जबकि इसमें प्रदूषण का, भूगर्भ का और आपका उद्योग का और उसके बाद अन्य भी विभागों से एनओसी लेके ही ये प्लांट चला सकते हैं। जबकि इनके पास कोई एनओसी नहीं थी, तो इनको जो है अभी सील कर दिया गया है। इनकी बिजली भी कटवा दी गई ताकि चलाना पड़े। और संभल में जानकारी हुई है कि इस तरह के करीब 15-20 प्लांट्स चल रहे हैं। तो और जो प्लांट चल रहे हैं उनको भी मैसेज करा दिया गया कि लोग अपना अनुमति लेके चलाएं, अन्यथा उसको भी सील किया जाएगा। वाराणसी से बड़ी खबर है। बीएचयू सीसीआई लैब में अचानक आग लगी है। शॉर्ट सर्किट के चलते लैब में आग लगी। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया है। ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। शॉर्ट सर्किट के चलते लैब में आग लगी है। बीएचयू सीसीआई लैब में यहां पर आग लगी। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। तो ये तस्वीरें दिखा रहे हैं जिसमें आग की लपटें आप साफ तौर पर देख सकते हैं। शॉर्ट सर्किट के दौरान वहां पर लैब में आग लगी है। वो तस्वीरें काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। खबर अलीगढ़ से है। अलीगढ़ में पुलिस ने छापेमारी के दौरान 25 कुंटल से ज्यादा अवैध पटाखे बरामद किए हैं, जिसकी कीमत लगभग 20 लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। छापेमारी की सूचना मिलते ही मौके से गोदाम मालिक फरार हो गया। पुलिस ने प्रिंसी बुक डिपो के गोदाम पर छापेमारी की कार्रवाई की है। उक्त सभी अवैध पटाखे और आतिशबाजी को पुलिस द्वारा सीज कर लिया गया है। साथ ही जो स्टेशनरी शॉप का मालिक है उसके विरुद्ध सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और अग्रिम आवश्यक वैधानिक कार्रवाई पुलिस द्वारा की जा रही है। अब ये अभियान आगे भी जारी रहेगा? बिल्कुल, जैसा कि विदित है, आप सभी लोगों को जानकारी है, आगे अभी दीपावली का भी पर्व है, उसके दृष्टिगत कई लोगों द्वारा ऐसा किए जाने की संभावना है। तो पुलिस सतर्क है, सजग है और हम लोगों को जैसी भी ऐसी सूचना मिलेगी हम लोगों द्वारा लगातार ऐसी कार्रवाइयां की जाती रहेंगी। गाजियाबाद में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। झांसा देकर लाखों की ठगी करने वाले 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें एक महिला भी शामिल है। आरोपी सरकारी नौकरी दिलाने का झांसा देकर लोगों से लाखों रुपए हड़प लेते थे, जिससे लेकर जुलाई 2025 में एक महिला ने शिकायत दर्ज कराई थी। इसमें बताया गया है कि आरोपी ने खुद को अधिकारी बताकर करीब 5 लाख रुपए ऐंठ लिए। नौकरी न मिलने पर जब पीड़िता ने पैसे वापस मांगे तो उसके साथ गाली गलौज की और धमकी दी। इसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। अगुवाई करता था और उसकी मोडस ऑपरेंडाई थी कि केवल और केवल महिलाओं को टारगेट करना है और भी महिलाओं में भी जो गरीब तबके की महिलाएं हैं जो जल्दी से उसके झांसे में आ जाएं, उन लोगों को टारगेट करना है। इस पे टोटल जब हमने इसका आपराधिक इतिहास देखा तो अभी तक इन टोटल 7 मुकदमे इसमें मिले हैं, जिसमें से 2 निवाड़ी में पंजीकृत हैं, एक मसूरी में है, एक मुरादनगर में है, एक बागपत में, मुजफ्फरनगर के बुराना में और मेरठ के कंकड़खेना में भी अभियोग इस पे पंजीकृत है। बाकी के आपराधिक इतिहास अगर इसका अन्य कहीं और जगह पर भी है तो उसके बारे में भी जानकारी की जा रही है। अम्बेडकर नगर में एक चौंकाने वाला मामला सामने आया, जहां पुलिस ने 2 शातिर चोरों को गिरफ्तार कर जेल भेजा है।
पूरा मामला 28 अगस्त की रात का बताया जा रहा है, जहां दो चोरों ने पहले एक दुकान में करीब 2.5 लाख रुपयों के मोबाइल और कई इलेक्ट्रिक सामानों की चोरी की। उसके बाद अपनी दुकान खोलकर चोरी किए हुए मोबाइल और सामान बेचने लगे। पुलिस ने जब चोरी की वारदात की जांच की तब पूरे मामले का खुलासा हुआ। हैरानी की बात यह है कि जिस दुकान से चोरी हुई थी उसी दुकान पर 4 साल काम करने वाले एक आरोपी लड़के के चोरी की वारदात को अंजाम दिया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। ये लोग खिड़की के माध्यम से खिड़की तोड़ के दुकान के अंदर प्रवेश किया था 27 और 28 के रात में, और उनके अंदर से ये पूरा सामान उन्होंने चोरी कर दिया गया। उसके बाद लगभग 1 महीने पहले इन्होंने आलापुर में ये सब सामान बेचने के लिए, यानी चोरी किया गया सामान बेचने के लिए और अन्य काम के लिए, वो एक आड़ के तौर पे उन्होंने एक मोबाइल की दुकान उन्होंने शुरुआत किया था। तो इसी सब टेक्निकल एस्पेक्ट्स के ऊपर काम करते हुए आज हम इन दोनों छात्र अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। बुलंदशहर में फर्जी तरीके से शपथ पत्र बनाने और खुद को नोटरी वकील बताकर धोखाधड़ी करने वाले फर्जी वकील का वीडियो सामने आया। वहां मौजूद वकीलों ने फर्जी नोटरी करते हुए उसे रंगे हाथों पकड़ लिया। बताया जा रहा है कि आरोपी अब तक हजारों फर्जी शपथ पत्र तैयार कर चुका है, जिन्हें बैंक और तहसील दफ्तरों में लोगों के माध्यम से लगवाया गया है। मामले में वकीलों ने एकजुट होकर फर्जीवाड़े की शिकायत एसडीएम शिकारपुर से की है। सूत्रों के मुताबिक आरोपी कस्बा पहासू थाना क्षेत्र का निवासी बताया जा रहा है। संज्ञान में आया कि ये स्वयं ही एफिडेविट को नोटरी कर दे देता है। तो हमारे द्वारा भी इसको समझाया कि ऐसा काम सही नहीं है, लेकिन ये अपनी बात मानने को तैयार नहीं हुआ। उसके बावजूद भी जब इसकी वीडियो हमने बनवाने के बाद में वीडियो में साफ नज़र आ रहा है नोटरी करता हुआ, नोटरी पर दस्तखत फर्जी करते हुआ, और किसी जय भगवान एडवोकेट बुलंदशहर की मोहर है इसके पास। कासगंज में एसडीएम और नगर पालिका चेयरमैन पति के बीच तीखी बहस का मामला सामने आया। चेयरमैन मीना महेश्वरी के पति राजेंद्र बोहरे ने एसडीएम संजीव कुमार पर अभद्रता और गिरफ्तारी की धमकी देने का आरोप लगाया है। घटना से नाराज होकर चेयरमैन मीना महेश्वरी और पालिका कर्मचारी तहसील परिसर में धरने पर बैठ गए। धरने के दौरान प्रदर्शनकारियों ने एसडीएम के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। दरअसल विवाद डोर टू डोर कूड़ा उठाने वाली कंपनी और पालिका की गाड़ियों के इस्तेमाल को लेकर हुआ था। चेयरमैन ने कहा कि जब तक एसडीएम को नहीं हटाया जाएगा तब तक धरना जारी रहेगा। पिछले 2 दिनों से लगातार एसडीएम संजीव जो ईओ का भी चार्ज है, लगातार जो 4-5 वाहन जो हम नगर पालिका में रिजर्व में रखते हैं, शहर की कोई समस्या आ जाए, किसी भी क्षेत्र से कोई समस्या आ जाए, उन 4-5 वाहनों को हम रिजर्व रखते हैं। और हमारा नगर पालिका का जो कर्मचारी है उनको वाहनों को ले जाकर वहाँ की पूर्ति करता है काम की। लेकिन वो 4-5 वाहन भी ज़बरदस्ती हमसे दिलवाए जा रहे थे, जिसका मैंने कहा एसडीएम साहब, उससे भी कहा जो एक व्यक्ति है कि भाई डोर टू डोर वाला, मैंने कि तुम इतने वाहन तुम्हें दे रखे हैं, वही वाहन सब खराब कर रखे हैं, तुमने सही नहीं कराते हो, ये 4-5 वाहन तो हमारे पास रहने दो। संभल में हेयर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब के खिलाफ 5 और नए मुकदमे दर्ज किए गए हैं। इसमें जावेद हबीब का बेटा अनीश हबीब को भी आरोपी बनाया गया है। इससे पहले भी लोगों से विदेश के नाम पर धोखाधड़ी करने के आरोप में एक केस दर्ज हुआ था। इसके बाद अब जावेद हबीब पर कुल 6 केस दर्ज हो चुके हैं। बता दें कि संभल में स्थानीय एजेंट्स के जरिए सेमिनार करवाकर मुनाफे का लालच देकर लोगों का पैसा कंपनी में लगवाने का आरोप है। इसके बाद लोगों के पैसे वापस नहीं किए गए और न ही कोई मुनाफा दिया गया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। स्टाइलिस्ट जावेद हबीब की एक बार संभल में फिर से मुश्किल बढ़ने वाली है। संभल पुलिस ने जावेद हबीब और उसके लड़के अनीस हबीब के खिलाफ 5 और मुकदमे दर्ज किए हैं। जावेद हबीब की कंपनी फॉलिकल ग्लोबल में पैसा लगवाकर लोगों का पैसा हड़प लेने का आरोप है। इस संबंध में संभल पुलिस ने इससे पहले भी एक केस दर्ज किया था। वहीं अब 5 केस दर्ज होने के बाद कुल मुकदमों की संख्या 6 हो गई है। सुनील कुमार, न्यूज़ 18 संभल। वाराणसी में हत्या का हैरान करने वाला खुलासा हुआ है। बीते दिन मदरसा टीचर दानिश रजा के कत्ल की कातिल उसकी पत्नी ही बताई जा रही है।
पुलिस ने पूरे मामले का खुलासा करते हुए आरोपी पत्नी को गिरफ्तार किया है। आरोपी पत्नी ने अपना जुर्म कबूल करते हुए बताया कि मृतक टीचर उसके साथ मारपीट करता था, खर्च नहीं देता था, गलत काम करने के लिए मजबूर करता था। आए दिन घरेलू कलह से परेशान होकर उसने हत्या की वारदात को अंजाम दिया। मामला 2 अक्टूबर का है, जहां पूछताछ में आरोपी पत्नी ने बताया है कि मृतक ने उसे मदरसे में बुलाकर मारपीट शुरू कर दी। इसके बाद जब वो सोने गया तो पत्नी ने पहले उसका गला रेता, फिर मसाला पीसने वाले भट्टे से मारकर मौत के घाट उतार दिया और रात भर बच्चों के साथ शव के पास बैठी रही। फिलहाल पुलिस और गहनता से पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। मृतक दानिश रजा, जिनका उम्र लगभग 45 वर्ष है, इनकी हत्या इनकी पत्नी द्वारा की गई थी। इसी के क्रम में पत्नी को गिरफ्तार कर गहनता से पूछताछ की गई, जिसमें उनके द्वारा ये स्वीकार किया गया है कि हत्या उन्होंने करी है एवं जिस आला कत्ल से हत्या की गई थी वह भी बरामद किया गया है। पूछताछ में उनकी पत्नी ने ये बताया है कि ये पति से प्रताड़ित थी, वो उनको मारता पीटता था एवं गलत काम उनसे करवाता था, इसीलिए उन्होंने जो है रंजिशन उनकी हत्या कर दी है। इसी के क्रम में अग्रिम विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है। लखनऊ में एलडीए ने सरदार वल्लभ भाई पटेल आवासीय योजना लॉन्च कर दी है। इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आज से शुरू हो गया है, जो 3 नवंबर तक चलेगा। फ्लैट लेने की इच्छा रखने वाले लोग एलडीए की वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। डालीबाग स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल आवासीय योजना उस जमीन पर बनाई गई है जिसे माफिया मुख्तार अंसारी के अवैध कब्जे से मुक्त कराया गया था। इनमें कुल 72 फ्लैट्स तैयार किए गए हैं। इन फ्लैट्स की कीमत लगभग 10,70,000 रुपए रखी गई है। लखनऊ विकास प्राधिकरण ने सरदार वल्लभ भाई पटेल आवासीय योजना लॉन्च कर दी है। ये योजना उस जमीन पर बनाई गई है जिसे माफिया मुख्तार अंसारी से कुर्क कर खाली कराया गया था। हम इस वक्त लखनऊ के डालीबाग में मौजूद हैं, जहां करीब 2314 वर्ग मीटर जमीन पर ये हाउसिंग प्रोजेक्ट विकसित किया गया है। योजना में G+3 स्ट्रक्चर के तहत कुल 72 फ्लैट्स बनाए गए हैं। हर एक फ्लैट का क्षेत्रफल लगभग 35 वर्ग मीटर है। उत्तर प्रदेश में सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट पर सियासत तेज हो गई है। एसपी अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट पर राजनीतिक दलों से राय मांगी है। उन्होंने बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी और सपा समेत कई दलों के अध्यक्षों को पत्र लिखकर आरक्षण के बंटवारे पर स्पष्टीकरण मांगा है। राजभर ने पिछड़े वर्ग के 27% आरक्षण को 3 हिस्सों में बांटने की सिफारिश की है। सामाजिक न्याय दिलाने के लिए माननीय ओम प्रकाश राजभर की इस पहल में तमाम दलों के हम रहनुमाई करने वाले, सामाजिक न्याय की बात करने वाले नेताओं से अपील करेंगे कि इस मुहिम में अगर आप साथ नहीं देते हैं तो ये अति पिछड़े वर्ग के 38% जो सरकार बनाता है और बिगाड़ता है, इनके साथ आप धोखा करते हैं। और राजभर जी ने जो पत्र लिखा है, जो मांग की है, उस पर केंद्रीय नेतृत्व सहानुभूतिपूर्वक बात करेगा। परंतु ये तय है कि भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास फार्मूले पे काम कर रही है। अंत्योदय हमारा मूल मंत्र है, तो ऐसे में केंद्रीय नेतृत्व जो फैसला लेगा। क्या ओम प्रकाश राजभर अपोजिशन के लीडरों को चिट्ठी लिखने के लिए गए हैं भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में, उनके अलायंस में? अगर चिट्ठी लिखनी थी तो विपक्ष में बैठे लिखे रहते। मंत्री पद पे बैठ के कोई आदमी चिट्ठी लिखे, उससे निकम्मा नकारा व्यक्ति नहीं हो सकता। यूपी में आरक्षण बंटवारे को लेकर सियासत तेज हो गई है। सुभाषपा के चीफ ओम प्रकाश राजभर ने सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट को लागू करने की मांग कर दी है। अब ऐसे में सुभाषपा चीफ ओम प्रकाश राजभर ने इस मांग को लेकर सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को बाकायदा पत्र लिखा है और सीधे तौर पर कहा है कि पिछड़ा वर्ग को जो 27% का आरक्षण मिलता है, इसमें बंटवारा किया जाए, जो कि सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट के आधार पर, जिसमें अति पिछड़ा वर्ग को जो आरक्षण दिया जाए वो 9% का दिया जाए और पिछड़ा वर्ग को 7% का और 11% सर्वाधिक पिछड़ा वर्ग के जो लोग हैं उनको आरक्षण दिया जाए। तो ऐसे में रुक रहे हैं ब्रेक के लिए। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।